हेलो फ्रेंड्स, देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। यदि u बराबर sin इनवर्स x अपॉन y, तो सिद्ध कीजिए कि del 2u ओवर del x del y is equal to del 2u ओवर del y del x। मैंने इसको लिखा sin u is equal to x अपॉन y, partially differentiate with respect to x। यहां से निकाल रहा हूं, इधर से मेरे पास हुआ del over del x, ये हुआ मेरे पास sin u is equal to del over del x x upon y। sin u का differentiation मेरे पास निकला cos u into del u over del x is equal to 1 upon y constant, बाहर निकल गया del over del x into x। आगे चल रहा हूं बेटा, मेरे पास यहां से रिजल्ट आया cos u into del u over del x is equal to x का हुआ मेरे पास 1 upon y into 1, यानी cos u into del u over del x is equal to मेरे पास निकला 1 upon y, यानी cos u जो मेरे पास del u over del x जो मेरे पास निकला del u over del x मेरे पास हुआ बेटा यहां से 1 upon y into cos u, cos 1 upon cos u मैंने लिखा, del u over del x मेरे पास बना 1 upon cos u को मैंने लिखा sec u upon y। ओके, इधर लिख रहा हूं बेटा, मेरे पास हुआ del u over del x is equal to del u over del x is equal to sec u upon y। ओके, ध्यान से देखना, sin का cos 1 upon y, x 1 upon y, यानी 1 upon, ओके ठीक है, आगे चलता हूं बेटा। मेरे पास जो रिजल्ट आया बेटा वो ये निकला del u over del x is equal to sec u divided by y। मैंने किया, मेरे को चाहिए y, यानी partially differentiate with respect to y। इधर हुआ मेरे पास del 2u over del y del x is equal to del over del y, इसको लिख सकता हूं sec u into y की पावर minus 1। ओके, मेरा फर्स्ट फंक्शन हुआ, सेकंड फंक्शन हुआ, मेरे पास निकला del 2u over del y del x is equal to first as it is sec u as it is differentiation of del over del y y की पावर minus 1 plus y की पावर minus 1 into del over del y into sec u। ओके, आगे देख रहा हूं बेटा, मेरे पास यहां से निकला del 2u over del y del x is equal to sec u as it is, इसके ऊपर फार्मूला लगा minus 1 y की पावर minus के 2 plus y की पावर minus 1 into sec u into del u over del y। ओके, आगे देख रहा हूं, मेरे पास जो रिजल्ट आया बेटा वो ये निकला del 2u over del y del x is equal to del 2u over del y del x is equal to, यहां से हुआ मेरे पास sec u minus में divided by y square plus sec u upon y into del u over del y, इसकी वैल्यू निकाल लो बेटा, अभी मेरे पास जो हुआ वो ये हुआ
then 2u over then y then x is equal to minus del 2u over del y del x is equal to ये हुआ मेरे पास minus sec u upon y square plus sec u upon y into del u over del y. okay, आगे देखता हूँ बेटा, मेरे को value चाहिए है del u over del y की. मैंने क्या किया, मेरे पास u है, पुनः चल रहा हूं मैं, u बराबर है sin इनवर्स y अपॉन x अपॉन y से ये वैल्यू निकाल रहा हूं del u ओवर del y इज इक्वल टू, यहां मेरे पास हुआ sin u इज इक्वल टू x अपॉन y. मैंने किया del u over del y partially differentiated with respect to y del over del y x upon y. मेरे पास निकला cos u into del u over del y is equal to x constant के बाहर del over del y y की power minus 1. मेरे पास निकला cos u into del u over del y is equal to x into minus 1 into y की power minus 2, यानी cos u into del u over del y is equal to minus x upon y की power minus के 2 y square, यानी del u over del y जो निकला minus x upon y square into cos u. इधर लिख रहा हूँ बेटा del u over del y की जो वैल्यू निकली minus x upon y square into cos u. ये वैल्यू जैसे ही मैंने यहाँ डाली मेरे पास जो रिजल्ट आया जैसे ही ये वैल्यू मैंने डाली वहां मेरे पास जो रिजल्ट आया बेटा वो ये बना del 2u over del y del x del 2u over del y del x is equal to minus sec u upon minus sec u upon y square plus sec u upon y गुना minus x upon y square into cos u, अर्थात del 2u over del y del x is equal to minus sec square minus sec u divided by y square minus x into sec u divided by y की पावर 3 इनटू cos u. ऊपर पहुंच गया मेरे पास जो निकला बेटा del 2u over del y del x is equal to minus sec u divided by y square minus ऊपर जाने के बाद x into sec square u divided by y की पावर 3, अर्थात मेरे पास निकला del 2u over del y del x minus sec u upon y square minus x into sec square u upon sec square u upon y की पावर 3. ओके, आगे चलता हूं बेटा. पुनः इधर देख रहा हूं मेरे पास है यहां से पुनः
साइन यू इज इक्वल टू एक्स अपॉन वाई से मैंने पार्शियली डिफरेंशिएट किया विद रिस्पेक्ट टू वाई, पार्शियली डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू वाई, मेरे पास यहां से निकला बेटा डेल ओवर डेल वाई इनटू साइन यू इज इक्वल टू डेल ओवर डेल वाई एक्स अपॉन वाई। मैंने वैसे तो पहले कैलकुलेट किया हुआ है लेकिन फिर भी देख रहा हूं बेटा यहां से मेरे पास हुआ साइन यू का डिफरेंशिएशन हुआ कॉस यू इनटू डेल यू ओवर डेल वाई इज इक्वल टू एक्स कांस्टेंट है बाहर डेल ओवर डेल वाई, ये हुआ मेरे पास वाई की पावर माइनस के वन, ये हुआ इस तरफ कॉस यू इनटू डेल यू ओवर डेल वाई इज इक्वल टू एक्स इनटू एन एक्स की पावर माइनस वन वाई की पावर माइनस के टू, यानी मेरे पास जो निकला cos u into del u over del y is equal to minus x y की पावर माइनस के 2, यानी मेरे पास निकला cos u into del u over del y is equal to minus x upon y square, अर्थात del u over del y, del u over del y जो निकला minus x upon y square into cos u, ओके पहले ही कैलकुलेट कर चुका था मैं। मेरे पास जो रिजल्ट आया बेटा वो ये निकला बेटा तुम ओके मेरे पास है डेल यू ओवर डेल वाई, डेल यू ओवर डेल वाई की जो वैल्यू निकली माइनस एक्स अपॉन y स्क्वायर इनटू cos u।